हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका। आज के इस वीडियो में हम इस फ़ोन का करेंगे अनबॉक्सिंग। इस बजट में यानी कि मिडिल रेंज में Xiaomi और ऑनर में कड़ा कंपटीशन है। इस बजट में ऑनर ने इसमें वाई का Kirin 970 प्रोसेसर इसमें दिया हुआ है। ये है ऑनर प्ले, नेवी ब्लू में है जो मेरा फेवरेट कलर है। तो फ़ोन को अभी रखते हैं साइड में और देखते हैं इसमें कौन कौन सा एक्सेसरीज है। एक सिम एग्जेक्टर टूल है, कैश कवर है, ये मैनुअल बुक है, ये हुआई का फास्ट चार्जिंग एडेप्टर है, 18 वाट 2 एम्पियर। डाटा केबल इसके साथ, ये शायद सी टाइप है। हाँ, ये सी टाइप ही है। मोबाइल को फर्स्ट लुक काफ़ी स्टाइलिश है। ये मेटल फिनिश है, कर्व और साथ में आपको बेटर ग्रिप मिलेगा। बैक साइड में फिंगरप्रिंट और 16+2 मेगापिक्सल कैमरा। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि इसमें AI कैमरा, यहाँ पर ऑनर का ब्रांडिंग, यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच है। तो सबसे पहले हम इस फ़ोन को बूट कर लेते हैं। इसका बॉडी मेटल का है और नीचे में स्पीकर और USB चार्जर पॉइंट और यहाँ पर 3.5 mm का ऑडियो जैक। इसका स्क्रीन 6.3 इंच IPS LCD नोच के साथ है। इसमें 3750 mAh की बैटरी है। ये एंड्रॉयड के 9 वर्जन पे और EMUI वर्जन 9.1। इसमें GPU टर्बो है। अगर आप गेमिंग करते हैं तो ये फ़ोन आपको बेटर परफॉर्मेंस इस फ़ोन से आपको मिलेगा। इसमें हाई सिलिकॉन Kirin 970 का प्रोसेसर है। इसमें 6 GB रैम और इंटरनल स्टोरेज 64 GB है, जो यहाँ पर आपको इतना स्टोरेज मिलेगा 52 GB।
इसका एंड्रॉयड पैच वर्जन है 1 सितंबर 2019। फिंगरप्रिंट, जरा इसे भी चेक कर लेते हैं। ओके, ये रिस्पॉन्स क्विकली। अब इसके फेस कैम को भी ओके, तो काफ़ी फास्ट ये फिंगरप्रिंट और फेस कैम। इसके फ्रंट में 16 मेगापिक्सल कैमरा और इसके बैक में 16+2 मेगापिक्सल। यहाँ पर इन्होंने एक चीज़ और ऐड किया हुआ, एआई कैमरा। इससे आपको बेटर पिक्चर आप ले सकते हैं। यहाँ पर कैमरा में और आपको ऑप्शन मिल जाएगा, स्लो मोशन, प्रो वीडियो और HDR। यहाँ पर इसके सेटिंग में एक ऑप्शन दिया हुआ है कि आप नॉच रखना चाहते हैं या नहीं रखना चाहते हैं, तो आप यहाँ से इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं।